तो हेलो गाइस, मैं आज सभी को बताना चाहता हूँ कि अपने फ़ोन में आप रिंगटोन कैसे सेट करें। तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए। अब हम जाएंगे अपने यहाँ पर गूगल प्ले स्टोर आएगा। अपने अपने गूगल प्ले स्टोर पर क्लिक करना है पर आपको सर्च करना है मोप क्यूब। ये मैंने सर्च कर लिया है, ये मेरे पहले से इंस्टॉल है। तो मैं आपको बताऊंगा अभी कि आप कैसे रिंगटोन सेट करेंगे। आपको देखो अभी करने को अपने मोप क्यूब एप्लीकेशन पर जाना है। मैं मोप क्यूब एप्लीकेशन में जा चुका हूँ। तो यहाँ पर बहुत सारी रिंगटोन आ जाएगी। ये ऊपर लो, यहाँ पर आपको आईफोन की और सभी की रिंगटोन दिखेगी। ये देख लो वैसे अपनों यहाँ पर क्लिक करना है, ये देख सकते हो आप। तो अब आपको थोड़ा सा ये डिपॉजिट ये भी है रिंगटोन, जो मन में है वो रिंगटोन हो। ये गाने के भी सेट कर सकते हो। तो मैं ये वजह तेरे वास्ते वाली रिंगटोन सेट करना चाहता हूँ। तो तेरे वास्ते लिख के सर्च कर देना है। यहाँ पर आपको बहुत सारी रिंगटोन आ जाएगी, ये देख सकते हो गाइस। ये अपने बहुत सारी रिंगटोन आ चुकी है। अब मेरे को एक रिंगटोन सेट करना है। मैं आपको बता दूँ, वीडियो बिल्कुल भी स्किप नहीं हुआ है, आप देख सकते हो। ये तेरे वास्ते वाली मैंने रिंगटोन सेट करना चाहता हूँ। तो आप भी अपने मोबाइल में इस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करें। बायो में लिंक है इस एप्लीकेशन का।